खराटों का बीमारी ये क्या होता है? ये स्लीप एपनिया होता है। स्लीप एपनिया का मतलब खराटों के साथ साथ बीच बीच में सांस रुक जाना। तो रात को सोते सोते मरीज को पता ही नहीं चलता है, बीच बीच में सांस भी रुकता है कुछ सेकंड्स के लिए कई बार, और उसके साथ साथ ऑक्सीजन गिरता है, और ऑक्सीजन गिरने के कारण ब्रेन स्टिमुलेट हो जाता है। तो अक्सर क्या होता है, नींद में इंसान ऐसे घबराता है, जर्की मूवमेंट्स होते हैं, इसी को स्लीप एपनिया कहते हैं। तो इसमें क्या होता है, अपर एयरवे में, सांस के रास्ते में कोई ना कोई ब्लॉकेजेस है, इस वजह से इंसान खराटे लेता है। और ये खराटों की बीमारी को टाइम से ठीक कराइए। क्यों? ये कई बीमारियों का जड़ है, जैसे हार्ट अटैक्स, ब्रेन स्ट्रोक्स, कैंसर्स, मेमोरी लॉस, वेट गेन, इन सब चीज़ों का कारण होता है। सो प्लीज़ अपना आके जांच करा लीजिए।